अगर आपका बजट 30,000 का है और इसमें आपको एक बढ़िया GPU PC बिल्ड करना है तो मदरबोर्ड ASRock H410M i3-10105F इस बजट में ये प्रोसेसर बेहतरीन काम करेगा। और इस प्रोसेसर को ठंडा करने के लिए एक कूलर, जिसके लिए 16GB DDR4 EVM 512GB SSD, और ये एक बजट GPU RX 6400 तगड़ा GPU है। इन सबको पावर देने के लिए एक पावर सप्लाई यूनिट फ्रंटेक की तरफ से, और इन सबको पैक करने के लिए एक कैबिनेट जेब्रॉनिक रोबोट। बजट के हिसाब से ये कैबिनेट बहुत ही अच्छा। तो ये एक तगड़ा PC रेडी है आपके लिए। इसमें आप GTA 5 100 FPS के ऊपर भी खेल सकते हो।